अच्छा। चल तुम कौन हो? मैं इस जंगल का रक्षक हूँ। ठीक है। तो मैं क्या करूं? तुम लोग इस जंगल के पेड़ को नहीं काट सकते। पेड़ तो मैं काटूंगा, पेड़ काटने तुम्हारा बाप भी नहीं रोक सकता। अबे साले मुझे गुस्सा मत दिला, नहीं तो तुझे कुत्ता बना दूंगा। अबे साले तू मुझे कुत्ता बनाएगा? चल बना के दिखा। तो फिर ये ले।